everyone, welcome to my channel and welcome to the English on Fire series of class 10th. So basically this is the revision batch for the class 10 students because you know that आपके बोर्ड एग्जाम्स अब बिल्कुल ही पास आते जा रहे हैं, प्री बोर्ड से है, सारे चैप्टर्स आप पढ़ चुके होंगे, बट चैप्टर्स को साथ ही के साथ रिवाइज करते रहोगे तो वो कभी भी आपके माइंड से स्लिप नहीं होने वाले हैं। तो आज हम करेंगे क्लास 10 की इंग्लिश का चैप्टर 2 स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग, जो आपका चैप्टर है उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट 1 मार्क क्वेश्चन। तो आपको पता है पेपर पैटर्न बिल्कुल चेंज है, एक्सट्रैक्ट भी आ रहे हैं आपकी बारी, ज़्यादा एमसीक्यू फॉर्मेट के क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं, तो उनको कैसे डील करना है, शॉर्ट आंसर्स को कैसे डील करना है। तो ये एक टेस्ट वीडियो भी आप ले सकते हो और रिविजन वीडियो। ऐसे ही मैंने क्लास 12 के बच्चों को पहले उनका सिलेबस कंप्लीट करवाया और रिविजन बैच में हर एक चैप्टर के एमसीक्यू कराए, लॉन्ग कराए एंड शॉर्ट कराए। अब वही काम हम आप लोगों के साथ करेंगे क्लास 10 स्टूडेंट्स। अगर तुम्हें पूरी 10th क्लास की इंग्लिश पढ़नी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियोस गिवन है 10th क्लास के, आप इंग्लिश जाके पढ़ सकते हो। अब नोट्स चाहिए, लिटरेरी डिवाइसेस, पोएटिक डिवाइसेस, एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन, एमसीक्यू 1 मार्कर रिटन फॉर्मेट में चाहिए तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी के ऊपर नोट्स और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डले, यू कैन गो एंड एक्सेस इट। अब इंस्टा नहीं चलाते दीदी क्या करें, तो ये उन्हीं बच्चों के लिए है जो इंस्टा चलाते हैं, उसको तो क्वेश्चन मिल गए, बट जो नहीं चलाते हैं टू द स्पॉट रिविजन के लिए ये सीरीज मैंने लॉन्च करी है। यहाँ देख रहे हो हम यहाँ पे टोटल 22 क्वेश्चंस करने वाले हैं, कभी 25 कभी 30 ऐसे क्वेश्चंस हम करते हैं हर एक चैप्टर के। अब ये 1 मार्क क्वेश्चन है। अब जब तुम 30 क्वेश्चन एक चैप्टर में से कर लोगे तो क्या तुम्हारा वो चैप्टर फुल ऑन प्रिपेयर नहीं हुआ, हो गया ना। तो एग्जैक्टली दिस वी विल डू इन दिस वीडियो। मैं आपको क्वेश्चन भी बताऊंगी, साथ ही के साथ आंसर भी बताऊंगी और तुम फुली प्रिपेयर्ड हो जाओगे। तो क्लास 10th के इंग्लिश के बच्चों को कोई टेंशन की लेने की जरूरत नहीं है। जैसे 12th वाले बच्चे फुल कॉन्फिडेंट है विद देयर इंग्लिश, अब आप भी हो जाओगे बिकॉज योर रिविजन बैच इज हियर। डिटेल एक्सप्लेनेशन भी हो चुका है, अब हम करेंगे रिविजन स्टार्ट। स्टे ट्यून टू माय चैनल एंड चेक करते रहा करो कि कब मैंने रिविजन बैच में न्यू वीडियो ऑन कर दी है। इंग्लिश ऑन फायर प्लेलिस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, उसे चेक करो। जैसे जैसे उसमें मैं रिविजन बैच की वीडियोज बनाती जाऊंगी उसमें वीडियोज आती जाएंगी और बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन हमारी अच्छे तरीके से होती रहेगी। तो लेट्स स्टार्ट। तो पहले करते हैं हम अपना सीगल वाला जो चैप्टर था, हिज फर्स्ट फ्लाइट पढ़ा था हमने। उसमें वो छोटा सा सीगल था, उड़ने में उसे डर लगता था, वो जाता था अपने एज पे रहते थे, वो लेज पे वो उड़ने जाता था। उसके भाई बहन उड़ गए, बट जब वो सोचता था उड़ने की तो उसको जो सी था ना, समुद्र था, उसे देख के वो डर जाता था, उसमें हिम्मत ही नहीं होती थी उड़ने की। तो एक दिन उसके पेरेंट्स, उसके भाई बहन सब उसे इग्नोर कर देते हैं कि उड़ेगा तो अपने आप उड़ेगा, हम इसकी कोई हेल्प नहीं करेंगे, इसे खाना भी नहीं देंगे। देन उसकी मदर के एक टैक्टिक से वो उड़ना सीख लेता है। क्या होता है, वो उसकी मदर उसके लिए खाना लेके किनारे तक आती है, वो आगे तक आता है, मदर पीछे हो जाती है, वो और आगे तक आता है। ऐसा होता है मदर बिल्कुल पीछे चली जाती है और वो किनारे से आगे निकल आता है। ये जो लेज थी इससे हमारा सीगल आगे निकल आता है और अपने आप बीइंग अ सीगल जैसे ही वो उससे बाहर निकल के आता है, ही स्टार्टेड फ्लाइंग। ठीक है, और उसे खुद पे यकीन नहीं होता है कि वो फ्लाई कर रहा है, एकदम से वो नीचे भी गिरने को तैयार हो जाता है। तो भी उसके जो पेरेंट्स है, उसके जो भाई बहन उसकी हेल्प करने नहीं आते हैं, वो अपने आप ही सी पे हल्का हल्का फ्लोट करना स्टार्ट कर देते हैं और वो तब आते हैं उसको खाना देने के लिए, उसे खुश करने के लिए एट द एंड, जब वो अपने फियर्स को कॉन्कर कर लेता है। तो ये हमने इस चैप्टर में पढ़ा था। देखो मैंने तुम्हें शॉर्ट रिविजन भी दे दिया इस चैप्टर का, तो प्री बोर्ड वाले बच्चों को तो बहुत हेल्प करने वाली है ये वीडियो। ठीक है, तो अब इसके कुछ शॉर्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं हम। ये 1 मार्क करें, फिर शॉर्ट करेंगे, फिर लॉन्ग करेंगे। ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट। Why was young seagull alone on his ledge? ledge, अब सीगल रहता कहाँ था, ये भी इस पे क्वेश्चन बन रहा है। वो लेज पे रहता था। ठीक है, अब वो अकेला क्यों था? As his 2 brothers and sister had already flown away the day before. वो अकेला इसलिए था क्योंकि उसके जो भाई बहन थे वो flown मतलब क्या है, वो ऑलरेडी उड़ चुके थे और उसे अभी तक उड़ना आया ही नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ मेनी ब्रदर्स एंड सिस्टर्स डिड ही हैड? कितने भाई बहन थे उसके? ही हैड 2 brothers and a sister. तो दिस इज अ 1 मार्क क्वेश्चन। आपको आएगा 2 brother 2 sister, भाई चैप्टर नहीं पढ़ा ना, ये तो नहीं आ सकता आपको ये। और अगर अब ये रिवीजन बैच देख लिया तो आज के बाद कभी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हाथ पे लिख लो अभी 2 brothers and a sister, याद हो जाए, एक दिन में फिर रब कर देना। ठीक है, लेट्स सी द नेक्स्ट वन। व्हाई डिड द सीगल नॉट गो विद देम? अब जब उसके भैया भाई बहन उड़ रहे थे तो सीगल क्यों नहीं उड़ा था? वाई? बिकॉज ही वॉज अफ्रेड टू फ्लाई। ही वॉज अफ्रेड टू फ्लाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट हैपेंड व्हेन ही रैन टू द ब्रिंक ऑफ द लेज? जैसे ही वो लेज के ब्रिंक पे जाता था, किनारे पर जाता था, ऐसा था, ये देखो ये हो गया, ये नीचे समुद्र है, ये आसमान है। तो वो जब भी इस किनारे पे जाके खड़ा होता था तो जो ग्रेट एक्सपेंस ऑफ सी था, जो इतना फैला हुआ समुद्र था, उसको देख के वो डर जाता था। ठीक है, वॉट वॉज ही सर्टेन अबाउट? ही वॉज सर्टेन अबाउट 1 थिंग। वो क्या चीज़ के बारे में उसे पक्का विश्वास था
ही वॉज सर्टेन दैट हिज विंग्स वुड नॉट सपोर्ट हिम, उसे ऐसा लगता था हिज विंग्स वुड नॉट सपोर्ट हिम, उसे ऐसा लगता था कि अगर वो किनारे पे चला जाएगा और उड़ने की कोशिश करेगा तो उसके विंग्स जो है उसको सपोर्ट नहीं करेंगे और वो नीचे गिर के डूब जाएगा, उसे ऐसा लगता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड एज? ठीक है, तो अब आपको ऐसे आएगा एग्जाम के अंदर एक्सट्रैक्ट बेस में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में एमसीक्यू फॉर्मेट में कि एज, एज मतलब यहाँ पे क्या है, किनारा, और ब्रिंक मतलब ही होता है किनारा। तो तुम्हें हो सकता है किसी एक्सट्रैक्ट में ऐसे आ जाए ब्रिंक वर्ड ऊपर गिना होगा और दिया हुआ होगा और तुम्हें उसका सिनोनिम ढूंढना पड़ेगा। तो है ब्रिंक का सिनोनिम क्या है, एज, और एज का सिनोनिम क्या है, ब्रिंक। ठीक है, किनारा मतलब, तो ये आप याद रखो। किनारे तक वो पहुंच के हमेशा बेचारा डर जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेयर डिड यंग सीगल लैंडेड आफ्टर फ्लाइंग? जैसे ही वो फ्लाई करना सीख जाता है और एकदम से नीचे होके गिरने को लगता है तो वो कहाँ जाके लैंड करता है, ही लैंडेड ऑन द ग्रीन सी, और तब भी वो डर जाता है, उसे लगता है उसके पैर अंदर डूब रहे हैं, धीरे धीरे वो फ्लोट भी करने लगता है। ठीक है, वट हैपन व्हेन ही ट्राइड टू लैंड ऑन द ग्रीन सी? जैसे ही वो ग्रीन सी के ऊपर लैंड करते हैं तब क्या होता है, ही कुड नॉट राइज, उसे ऐसा लगता है मैं समुद्र में बैठ तो गया हूँ पर उड़ के ऊपर कैसे आऊँगा। ही थॉट ही वॉज डाइविंग इनसाइड, उसे लगता है वो डूब रहा होता है। ठीक है, वट वॉज सीगल्स फैमिली डूइंग व्हेन ही वॉज फ्लोटिंग ऑन द सी? बट ऐसा नहीं होता है, वी ऑल नो दैट, कि वो फ्लोट करने लगता है, और जब वो फ्लोट करने लगता है तो उसकी फैमिली क्या करती है, हिज फैमिली वॉज स्क्रीमिंग अराउंड हिम एंड प्रेज्ड हिम। तब उसकी फैमिली वो सीगल्स वाली आवाज़ निकाल के चिल्ला चिल्ला के खुश होती है कि उनके छोटे भाई ने, छोटे बच्चे ने भी उड़ना जो है वो सीख लिया है। लास्ट क्वेश्चन इज, व्हाट डिड हिज फैमिली ऑफर्ड हिम एंड व्हाई? एट द एंड ऑफ द चैप्टर में हम बताते हैं कि उसकी जो फैमिली है उसे ऑफर करती है कुछ खाने को, और क्यों करती है। वाई? बिकॉज हिज फैमिली ऑफर्ड हिम स्क्रैप्स ऑफ डॉग फिश, 1 मार्क MCQ, डॉग फिश देते हैं। एज ही वॉज वेरी हंग्री, वो बहुत हंग्री होता है, उसने एक दिन से कुछ खाया ही नहीं होता है, इसलिए वो जल्दी से उसे डॉग फिश लाकर फीड करते हैं। ठीक है, ये होगा आपके कुछ क्वेश्चंस फ्रॉम योर हिज फर्स्ट लाइट। अब हम अपना नेक्स्ट बहुत मिस्टीरियस वाला चैप्टर पढ़ते हैं, ब्लैक एरोप्लेन। तो हमने इसमें पढ़ा था, एक बार एक पायलट था, वो फ्रांस से अपने घर जा रहा था, लंदन, ठीक है, इंग्लैंड जा रहा था। अब क्या होता है, वो ओल्ड डेकोटा प्लेन में बैठ के जा रहा, खच्चर से हेलीकॉप्टर में या प्लेन जो भी कुछ कह लो, प्लेन में, खच्चर से प्लेन में बैठ के वो जा रहा था, खट्टा बिल्कुल बेकार। ठीक है, अब क्या होता है, वो जा रहा होता है उस प्लेन के अंदर, एंड सडनली उसको हेडक्वार्टर से पता चलता है कि आगे मौसम ख़राब है, अगर वो जाएगा तो प्रॉब्लम हो सकती है। बट उसको ना अपने घर फ्रांस जाने की इतनी जल्दी होती है, तो वो कहता है यार मैं रिस्क ले लेता हूँ, मैं ना चला जाता हूँ, मैं पहुँच ही जाऊँगा आराम से। क्या होता है, जैसे ही वो रिस्क लेता है और उसके लेने के देने पड़ जाते हैं, ब्लैक कलर के बड़े बड़े माउंटेन्स जैसे पहाड़ आ जाते हैं, स्टॉर्म आ जाता है। मूवीज़ देखिए टाइटैनिक वगैरह, कोई स्टॉर्म वाली ऐसे एरोप्लेन वाली वही सीन हो जाता है, उसके साथ रेडार वेडार घूमने लगता है, कंपास बीप बीप बीप, कि भैया अब तो वो कुछ कर नहीं सकता। अगर वो नॉर्थ और साउथ में जाने की सोचता तो उसके उसमें फ्यूल में, टैंक में फ्यूल नहीं था, वो बेचारा क्या करे। अब वो ना तो वापस जा सकता था, अगर वो कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा था फ्रांस हेडक्वार्टर को तो सिग्नल नहीं आ रहे थे। देन सडनली अ रे ऑफ होप निकल कर आती है ब्लैक क्लाउड्स में से, उसे एक ब्लैक कलर का एरोप्लेन आता हुआ दिखता है, एंड वो ब्लैक कलर के एरोप्लेन के अंदर एक ब्लैक पायलट, परछाई दिखती है उसे पायलट की, वो उसको ऐसे वेव करके इशारा करता है कि मेरा पीछा करो, और वो ब्लाइंडेडली उस ब्लैक एरोप्लेन का पीछा करना शुरू कर देता है। और जैसे ही वो उसका पीछा करता रहता है वो स्टॉर्म में से बाहर निकल आता है। जैसे ही वो स्टॉर्म में से बाहर निकलता है तो वो देखता है ब्लैक एरोप्लेन कहाँ गया, और नीचे देखता है तो उसके रनवे होता है, वही स्ट्रिप जहाँ पे एरोप्लेन उतरते हैं। वो अपना एरोप्लेन लैंड करता है और उस रनवे पे जो क्वार्टर होते हैं, हेडक्वार्टर होते हैं, वहाँ पे जाके एक लेडी से पूछता है कि मैंने अभी मेरे को किसी एक ब्लैक कलर के एरोप्लेन ने हेल्प करी है, उसका पायलट कहाँ है, मुझे उससे मिलवाओ, मुझे उसे थैंक करना है। तो वो हेडक्वार्टर में लेडी बोलती है कि हंसती है और वो शॉक भी हो जाती है कि रेडार पे अभी हमने चेक करा था, आपके अलावा तो कोई और प्लेन था ही नहीं। मतलब कि उस समय पे पेरिस के अंदर, फ्रांस के अंदर उनके प्लेन के अलावा कोई और प्लेन था ही नहीं, तो किसने हेल्प करी थी, हमारे नरेटर की। तो ऑब्वियसली सबके अपने अपने अजम्पशंस है, गॉड ने, उसकी खुद की मेमोरी ने, जो कुछ भी, मतलब किसी ने उसकी हेल्प ज़रूर करी। इवन जो हमारे नरेटर थे वो भी शॉक हो जाते हैं, एंड एट द एंड ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। तो यानी कि ये चैप्टर हमें ये भी सीख देता है दैट जब कोई नहीं होता तो उसका भगवान होता है, यू कैन से दैट। ठीक है, तो इस नोट पे आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। तो पूरा का पूरा ब्लैक एरोप्लेन का पायलट, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट सिनेरियो है इस चैप्टर के। तो इसके कुछ 1 मार्क क्वेश्चन हम देखते हैं। ठीक है, विच एरोप्लेन डज द पायलट फ्लाई? तो वो कौन सा एरोप्लेन फ्लाई कर रहा था, डेकोटा DS-088। भैया ये क्वेश्चन आएंगे घुमा फिरा के, MCQ फॉर्मेट में लिखा होगा डेकोटा OS-085, डेकोटा DS-088-7
वहाँ पे बड़े कन्फ्यूजन पैनिक लेवल ऑन होता है बोर्ड एग्जाम के अंदर। तो इसको बहुत ही ट्रू हार्ट से आपको लर्न करने हैं इनके नेम्स, सो दैट आप जब डिफरेंट ऑप्शंस देखो तो कंफ्यूज ना हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वेयर वॉज ही फ्लाइंग एंड वाई? ही वॉज फ्लाइंग ओवर फ्रांस, फ्रांस के ऊपर वो उड़ रहा था, एंड ही वॉज फ्लाइंग बिकॉज ही वॉज गोइंग बैक टू इंग्लैंड, वो इंग्लैंड वापस जा रहा था अपने घर। वाई वॉज पायलट हैप्पी? द पायलट वॉज हैप्पी वाइल he was in an airplane. Why? Because of two reasons he was happy. First reason was he was dreaming of his holidays. जो उसने अच्छा टाइम स्पेंड करा था फ्रांस में, वो उसको सोच रहा था, एंड ही वॉज लुकिंग फॉरवर्ड टू बी विद हिज फैमिली। और वो सोच रहा था मैं घर चला जाऊंगा अपने, एकदम से इंग्लैंड पहुंच जाऊंगा एंड आई विल हैव अ इंग्लिश ब्रेकफास्ट। तो अपने घर जाने के लिए, अपनी फैमिली से मिलने के लिए बहुत एक्साइटेड, ठीक है। What happened to his aeroplane suddenly? अब सडनली उसके एरोप्लेन को क्या होता है, his aeroplane twisted and jumped in air. टर्ब्यूलेंस आ जाती है उसके एरोप्लेन में, यानी कि मौसम की गड़बड़ी की वजह से जो एरोप्लेन है वो हिलने डुलने लगता है, ठीक है। नेक्स्ट इज, what was the advice given to him from the Paris control room? Paris control room ने उसे एडवाइस दी थी to turn 12 डिग्री वेस्ट। MCQ में आ सकता है भाई, ये लिख लो इसको ध्यान से, to turn 12 डिग्री वेस्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट वाज द ट्रबल इन फ्लाइंग टू द नॉर्थ और द साउथ? अब वो नॉर्थ और साउथ में अगर मुड़ता तो उसको क्या ट्रबल था, दैट ही वाज शॉर्ट ऑफ फ्यूल, उसके फ्यूल टैंक में था फ्यूल नहीं था कि वो वहां तक वापस पहुंच सके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट हैपेंड टू द इंस्ट्रूमेंट्स इन द प्लेन? तो ऑल द इंस्ट्रूमेंट्स एंड इंक्लूडिंग द कंपास वाज डेड, सारे इंस्ट्रूमेंट डेड हो चुके थे, ठीक है। What did the pilot suddenly saw? The pilot, या फिर आप स्पीकर कुछ भी लिख सकते हो, saw another aeroplane in the black clouds. तो उसको black clouds में क्या देखा था, another aeroplane, ठीक है। अभी क्वेश्चन आपका ये भी बनता है that black clouds उसे कैसे लग रहे थे? The black clouds seem to be like a black mountains. ये याद रखना MCQ के लिए, कैसे दिख रहे थे, black mountains, black sea, black fog, ऐसा लिखाएगा तो black mountains जैसे लग रहे थे, ये याद रखना। 19th क्वेश्चन देखते हैं, ये इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने इनको ऐसे अलग से लिखा है। व्हाट डिड द राइटर सी इनसाइड अ ब्लैक क्लाउड? क्या देखा था उसे ब्लैक क्लाउड के अंदर? ही सॉ अ ब्लैक एरोप्लेन विद नो लाइट्स एंड विंग्स। ब्लैक एरोप्लेन की एक ही क्वालिटी बताई है कि ना उस पर कोई लाइट्स लगी थी, ना ही उसके कोई विंग्स थे। वरना आपने देखा एरोप्लेन रात को हमें दिखता है, लाइट जल रही होती है ग्रीन ब्लू डिस्को वाली सी, हमें रात को दिख जाते हैं, बट उस ब्लैक एरोप्लेन में कोई लाइट्स नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट डिड द पायलट ऑफ ब्लैक एरोप्लेन डिड? अब ब्लैक एरोप्लेन के पायलट ने क्या करा? द पायलट इन द ब्लैक एरोप्लेन वेव्ड एंड सिग्नल द नरेटर टू फॉलो हिम एंड गेट आउट ऑफ द स्टॉर्म, और उसको फॉलो करने को बोला कि चलो मैं तुम्हें स्टॉर्म से बाहर निकालता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाई डिड द वुमेन इन कंट्रोल रूम वाज शॉक्ड? जो वुमेन थी कंट्रोल रूम में वो क्यों शॉक हो जाती है? एज देयर वाज नो सच प्लेन फ्लाइंग इन द स्काई इन रेडार। जब वो उसे जाके बताता है भाई मुझे किसी ब्लैक एरोप्लेन ने हेल्प करी थी, मुझे बताओ कौन है, वो कहता है तुम्हारे अलावा तो कोई था ही नहीं रेडार पे, किसने हेल्प कर दी? एंड शी वाज शॉक्ड। लास्ट क्वेश्चन इज, व्हाई डिड द राइटर वांट टू मीट द पायलट ऑफ ब्लैक एरोप्लेन? क्यों मिलना था? ऑब्वियसली वी नो दैट टू थैंक हिम टू सेव हिज लाइफ, उसको उससे मिलना था, ठीक है। सो आई एम गेटिंग अ साइड नाउ। आपके 22 क्वेश्चंस हमने कंप्लीट कर लिए हैं, तो जल्दी से इसका लो स्क्रीनशॉट, एंड सिर्फ इन सभी क्वेश्चंस को तुम्हें रिवाइज करना है जब भी तुम्हें टाइम मिले। ये सारे तुम्हें लर्न हो गया, और अगर इन सब क्वेश्चंस का आंसर तुम्हें आता होता था देन यू आर फुली प्रिपेयर्ड विद दिस चैप्टर। अब इसके शॉर्ट और लॉन्ग हम एक ही वीडियो में कर लेंगे, एंड देन आपका ये चैप्टर 99 नहीं 1000% कंप्लीट हो चुका होगा। उसके बाद बस आपका जब एग्जाम होगा तब आप इस चैप्टर को रिवाइज कर सकते हो, ओके। तो इवन यू कैन टेक दिस वीडियो एज योर टेस्ट की तरह कैसे लेना है, जैसे मैंने क्वेश्चन बोला है, व्हाई वाज यंग सीगल अलोन ऑन हिज लेज? आंसर तुम अपनी कॉपी में लिखो, तुम्हें तो इतना बढ़िया आराम से मिल रहा है, मैं क्वेश्चन बोल रही हूँ तुम आंसर लिखो, और फिर चेक कैसे करोगे, यहाँ क्वेश्चन आंसर्स लिखे हैं उसको चेक करो। टेक दीज वीडियोज एज दिस, जितनी भी वीडियोज इंग्लिश ऑन फायर प्लेलिस्ट में डलेगी इनको आप चेक करना सेल्फ असेसमेंट टेस्ट की तरह, ठीक है। घर पे ही अपना टेस्ट लो, मैं क्वेश्चन बोल रही हूँ आंसर लिखे हैं, check out, and this will boost up your confidence, okay? So let's end the video. Best of luck for your board exam preparation. If you have any queries related to this chapter, ask me down in the comment section. If you want कि मैं जल्दी से इस रिविजन बैच सीरीज को कंप्लीट करूँ, जल्दी आपको वो चैप्टर्स पढ़ाऊँ, so don't forget to share this video with all the class 10th classmates, ठीक है। तो अपने क्लास 10 के क्लासमेट्स के साथ इस वीडियो को शेयर करो, and अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब टू माई चैनल, and now I'll meet you in the next video.